कुछ ऐसे जीव जो भूख लगने पर अपने परिवार वालों की खा जाते हैं, और लास्ट वाला तो इतना ज्यादा खुखार है कि भूख लगने पर अपने आप को ही खाना शुरू कर देता है। नंबर 1, सैंड टाइगर शार्क। ये शार्क की ऐसी प्रजाति होती है जिसके बच्चे गर्भ के अंदर ही अपने भाई बहनों को खा जाते हैं, और जो बच्चे लास्ट में पैदा होते हैं वो बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं। नंबर 2, पोलर बेयर। इन बर्फीले भालुओं को दुनिया का सबसे खतरनाक शिकारी माना जाता है, लेकिन नेशनल जियोग्राफिक ने दावा किया है कि जलवायु परिवर्तन की वजह से पोलर बेयर ने अपने ही बच्चों को मारकर खाना शुरू कर दिया है, जो कि सुनने में ही बहुत खतरनाक है। और लास्ट वाले को जानने से पहले गाइस, हमारे चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर पूरे होने वाले हैं। सो थैंक यू गाइस आपका इतना सपोर्ट करने के लिए। बट अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ध्यान से सब्सक्राइब कर देना। नंबर 3, सांप। दोस्तों, कुछ सांप ऐसे होते हैं जो दूसरे सांपों को खाना पसंद करते हैं, लेकिन जब सांप बहुत ज्यादा भूखे होते हैं तो वो दूसरे सांप की पूंछ समझकर अपने आप को ही खाना शुरू कर देते हैं, जिससे वो खुद ही अपनी मौत का कारण बन जाते हैं।